दुई दिन पर थंडा फेर पश्चिमा झड़ और पूर्वाली तरंग प्रभाव राज्यर विभिन्न स्थान में आज वर्षा लगी रही। राजधानी भुवनेश्वर समेत समग्र उपकूल ओडिशा मयूरभंज केन्दुझर अनुकूल ढेंकानाल बौद्ध कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिलार विभिन्न स्थान में वर्षा होइतिला। आसंता 2 दिन मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा जारी रहिबो। आसंता काली दक्षिण उपकूल ओडिशा कोरापुट रायगड़ा मालकानगिरी आदि जिले में भी वर्षा होई पारे। सेहिभଳି गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी किछि स्थान में 7 तारीख दिन हालुका वर्षा हेबो। 8 तारीख पाग सुखिला रहिबो। राज्यर पाग परिवर्तन हेबो। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना मुताबक आसंता 2 दिन में राज्यर पाग अपरिवर्तित रहिबो। धीरे धीरे राति तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री जाए खसिबो। फल राज्य में ठंडा अनुभूत हेबो। आसंता काली मध्य राजधानी भुवनेश्वर यार आखपाख अंचल पाग आंशिक मेघुआ रहिबो। किछि वर्षा मध्य होई पारे। दिन में सर्वोच्च तापमात्रा 32 डिग्री और सर्वनिम्न राति तापमात्रा 23 डिग्री जाए रहिबो। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज लक्ष्मी 7।